Hello students, welcome to my YouTube channel. Today we are going to discuss about Euler phi function. This Euler phi function play an important role in group theory, especially for cyclic group. If we know about this Euler phi function, then we can exactly define the structure of a cyclic group. So look at this Euler phi function. This is the definition. What This definition says this phi n contains the non-negative number or non-negative integers which is less than n and relatively prime to n. Phi n mein kaise elements honge? These are less than non-negative integers which is less than n and relatively prime to this n. Or in other words, you can say if this n is greater than 1, this is similar to UN group. UN में जो हमने define किया था, these are both are similar. And this phi 1 which is equal to, the value is 1. This phi 1 which is equal to 1, these are some formulas for phi n. The first formula is if n become a prime number. If n which is a prime number, then the phi n function is phi p which is equal to p minus 1 where p is a prime number. Phi 5 ki value find out karni hai. 5 is a prime number. So value is p minus 1 yani ki 5 minus 1 equal to 4. Similarly, now the next formula is phi m into n where m and n are relatively prime. This formula is applicable when this m and n are relatively prime. We can express this as phi m into phi n. Split कर देंगे जब m और n क्या होंगे relatively prime होंगे तभी applicable होगा. If m equal to n, then this formula is not applicable. अगर equal होंगे so देखो यहाँ पर so third formula is p raised to the power n. जहां अभी single p के लिए था जब different prime numbers थे relatively prime थे if this is as p raised to the power n. जब कैसे हो गए हैं equal हो गए हैं तो हम क्या apply करेंगे this p raised to the power n minus p n minus 1 where p is a prime number. Last formula is which is very important first, second, third. कोई भी अगर याद ना हो सो दिस फॉर्मूला इज phi n इज इक्वल टू n 1 माइनस 1 बाय p1 1 माइनस 1 बाय p2 एंड सो ऑन. यहां पर p1 p2 p3 क्या है जो भी आगे दीज आर प्राइम नंबर्स और n का फैक्टराइजेशन किस फॉर्म में है दिस p1 इनटू p टू पावर a1 p2 की पावर a2 इनटू p3 की पावर a3 वेयर n इज अ पॉजिटिव इंटीजर एंड in a prime factorization. So this n equal to p1 ki power a1 into p2 ki power a2 into p3 ki power a3. So ab hum in formulas ko kaise apply karenge? These are some examples. Look at this some examples which are based on this Euler phi function. First humne apply kara hai jab hamara p kya hai prime number hai. 13 is a prime number, 11 is also a prime number. Koi bhi aap prime number loge so this is equal to this p minus 1. क्या करना है just only minus 1 करना है so 13 is equal to 13 minus 1. So phi 13 की values क्या हो जाएंगी 12. Phi 35 split कर दिया 35 को हम लिख सकते हैं 7 into 5. यहाँ हम लिख सकते हैं this 7 into 5. इसको मैंने split किया this is phi 7 into phi 5. 7 is a prime number, so this value is equal to 7 minus 1, in, this is equal to 6. Similarly, this 5, 5. And if 5 is a prime number, so this is equal to 5 minus 1, which is a 4. So 6 into 4 is 24. So 530 value is 24. If n is equal to 40, 40 ko hum kaise likh sakte hain? This 2 raised to the power 3 into 5. इसको हमने क्या किया स्प्लिट कर दिया 2 और 5 का क्या है दोनों के बीच में जीसीडी 1 है रिलेटिवली प्राइम है सो दिस 5 2 रेज टू द पावर 3 इनटू 5 इनटू 5 5 5 दिस इज अ प्राइम नंबर सो दिस वैल्यू इज 4
2 raised to the power 3, apply third formula, that is 2 raised to the power p minus 2 raised to the power p minus 1. So 2 raised to the power 3 is a value is 8, and 2 raised to the power 2, it means the value is 4. So 8 minus 4, the difference is 4 into this 4. So the resultant value is 16. So it means we can say this 540, which is equal to 16. So last formula, if n is equal to 200, it means this n can be expressed as 2 raised to the power 3 into 5 square. 25 into 8 is 200. This 5 200, which is equal to n minus, kya likhenge hum? 1 minus 1 upon p, this n, 1 minus 1 upon p1, 1 minus 1 upon p2. दो प्राइम नंबर्स है हमारे पास, दिस इज 2 एंड 5. सो 200 इन अ ब्रैकेट 1 माइनस 1 अपॉन पी वन, पी वन इज 2, इन अ ब्रैकेट 1 माइनस 1 अपॉन 5. सो द वैल्यू इज 200 इंटू 1 बाय 2 इंटू 4 बाय 5. सो द रिजल्टेंट वैल्यू इज 80. अगर वैल्यू फाइंड आउट करनी है किसकी, 549 की. So what will be the value of 549? क्या लिख सकते हैं, this 5, 7 square. Mostly जो students mistake करते हैं वो क्या करते हैं, 57 into 57 और 6 into 6, it means 36 इसकी value. But this is wrong. हमें क्या करना है, this am and an should not be equal. यहां क्या है, दोनों क्या है equal. हमें कौन सा formula apply करना है, this 5 p की power n, which is equal to p n minus p n minus 1. इससे आप value find out करोगे तो this value is 42. याद रखना है जब m into n का formula कब apply करना है, जब m और n क्या हो, relatively prime हो. फॉर्मूला याद होते हैं और हम क्या कर देते हैं, सेम इसी चीज को अप्लाई कर देते हैं. सो दिस इज द रॉन्ग फॉर्मेट. आप क्या कर सकते हो, अगर ये याद नहीं है आपको तो ये वाला मेथड अप्लाई, मोस्टली इसी मेथड को अप्लाई करो. अब जरा हम यूलर फाई फंक्शन के बाद एक इम्पॉर्टेंट रिजल्ट करते हैं, तो रिजल्ट जरा देखते हैं कि रिजल्ट कैसे है. दिस थ्योरम से if d is a positive divisor of n, d is the positive divisor of n, then the number of elements of order d in a cyclic group of order n is 5d. ye result kehta hai agar aapke paas koi group cyclic group hai jiska order kya hai n hai, d koi uska positive divisor hai, to us order d ke हमारे पास ग्रुप में कितने एलिमेंट्स होंगे, दैट इज 5d. अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरम, इफ n इज द ऑर्डर ऑफ ग्रुप एंड d इज द पॉजिटिव डिवाइजर ऑफ दिस n, सो देयर द नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन अ ग्रुप इज डिफाइंड एज 5d. तो किसी ग्रुप में जो उसको डिवाइड करते हैं उस ऑर्डर के कितने एलिमेंट्स होंगे, उसके लिए हम अप्लाई करते हैं 5d. इसलिए हमने क्या किया, यूलर फाई फंक्शन को डिफाइंड किया. प्रूफ की तरफ देखें जरा, गिवन इन्फॉर्मेशन क्या, दिस जी इज अ साइक्लिक ग्रुप ऑफ ऑर्डर एन, यही लिखा है. इट इज गिवन दैट द डी डिवाइड्स दिस ग्रुप एन, सो अप्लाइंग द फंडामेंटल थ्योरम फॉर पॉजिटिव डिवाइजर्स, दैट इज डी, सो देयर एग्जैक्टली वन सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर डी. अकॉर्डिंग टू फंडामेंटल थ्योरम, थर्ड पार्ट क्या कहता है, कोई भी पॉजिटिव डिवाइजर उसको डिवाइड करता है तो उस ऑर्डर का एक सब ग्रुप, यूनिक सब ग्रुप होगा. सो यही हमने लिखा है. सो लेट हम सपोज कर रहे हैं, लेट एच बी अ यूनिक सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर डी. एच कोई सब ग्रुप है जो किसने ऑर्डर का डी डिवाइड करा है, सो डी ऑर्डर का एक सब ग्रुप है. सो बाय फंडामेंटल थ्योरम, सब ग्रुप ऑफ ए साइक्लिक ग्रुप इज साइक्लिक. ग्रुप जी लिया ऑर्डर एन का, डी कोई पॉजिटिव डिवाइजर लिया जो एन को डिवाइड कर रहा है, अकॉर्डिंग टू फंडामेंटल थ्योरम डी ऑर्डर का हमारे पास एक यूनिक सब ग्रुप होगा.
यूनिक सब ग्रुप होगा, जो सब ग्रुप होगा दैट इज जनरेटेड बाय ए, और उसका ऑर्डर भी क्या होगा, डी. व्हाई? अकॉर्डिंग टू फंडामेंटल थ्योरम दिस एच शुड बी साइक्लिक और एच विल बी साइक्लिक बिकॉज अवर ग्रुप इज साइक्लिक. तो ऑल दी सब ग्रुप ऑफ दिस साइक्लिक ग्रुप्स आर साइक्लिक. तो एच क्या है, ए से जनरेट हो रहा है, इसका ऑर्डर भी क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा. चाहे ऑर्डर ऑफ ए लिखें चाहे ऑर्डर ऑफ एच लिखें. तो इट मीन्स ऑल द एलिमेंट्स ऑफ ऑर्डर डी विल जनरेट्स एच. जो भी उसके डिवाइजर्स होंगे वो क्या करेंगे, हर एक सब ग्रुप जनरेट करेंगे, और वो कैसा सब ग्रुप होगा, यूनिक सब ग्रुप होगा. अब जरा देखें, वी नो दैट एन एलिमेंट, ये रिजल्ट लिखा है कहां से, जनरेटर थ्योरम से, जनरेटर्स ऑफ ए साइक्लिक ग्रुप से. तो हमारे पास ये क्या हुआ, दिस ए की पावर के जनरेट्स एच. ए की पावर के कब सब ग्रुप को जनरेट करेगा, इफ द जीसीडी बिटवीन दिस के एंड डी, उनके बीच में क्या आएगा, वन आएगा. के और डी के बीच में आप जीसीडी फाइंड आउट कर रहे हो, ये बेसिकली क्या फाइंड आउट कर रहे हो, फाइव डी फाइंड आउट कर रहे हो. फाइव डी में कैसे एलिमेंट्स है, जो किसके साथ, डी के साथ रिलेटिवली, जो रिलेटिवली प्राइम है. सो हैंस द नंबर ऑफ सच एलिमेंट्स इज डिफाइंड एज 5d. सो देयर आर नंबर ऑफ एलिमेंट्स ऑफ ऑर्डर d इन g इज 5d. यही हमें प्रूव करना था. सो हमारे पास n ऑर्डर का एक ग्रुप था, d उसका कोई पॉजिटिव डिवाइजर था, d पॉजिटिव डिवाइजर है तो उस d नंबर के एलिमेंट्स कैसे डिफाइन करेंगे, 5d टाइप से. आई होप ये आपको समझ में आया होगा. इसी पर अब ये ग्रुप के स्ट्रक्चर को कैसे समझाता है, ये जरा हम देखते हैं. सपोज मेरे पास कोई ग्रुप है जिसका ऑर्डर क्या है, 10. किसके लिए इम्पॉर्टेंट है, साइक्लिक ग्रुप के लिए इम्पॉर्टेंट है. इट इज ऑलरेडी गिवन दिस ग्रुप इज साइक्लिक एंड इट इज जनरेटेड बाय दिस एलिमेंट ए. जी मेरा साइक्लिक ग्रुप है, ए से जनरेटेड है. तो ग्रुप में एलिमेंट्स कैसे होंगे, दिस जी विच इज इक्वल टू आइडेंटिटी ए, ए स्क्वायर, ए क्यूब, ए फोर, ए फाइव, ए सिक्स, ए सेवन, A8, A9, हाउ मेनी एलिमेंट्स, 10 एलिमेंट्स होंगे. अगर ये आप नहीं लिखना चाहते हो तो यहां लिखोगे दिस A10 विच इज इक्वल टू आइडेंटिटी. दोनों तरीके से लिख सकते हैं, ए से जनरेट हो रहा है, आइडेंटिटी आपने पहले लिख दिया, या आइडेंटिटी A की पावर 10 पर मुझे क्या मिलेगा, आइडेंटिटी. अब जरा इस थ्योरम को अप्लाई करें. 10 के डिवाइजर्स D मैं निकाल रही हूं, द डिवाइजर्स ऑफ दिस 10 इज टाउ एन से भी निकाल सकते हो, और 10 एक छोटा नंबर है, हम इन जनरल वैसे निकाल सकते हैं. 1, 2, 5 and 10 आर द डिवाइजर. हाउ मेनी डिवाइजर्स, 4. अदरवाइज टाउ एन से इसकी वैल्यू भी क्या आएगी, 4 ही आएगी. ये भी करके दिखाना है. सो दिस 10 कैन बी एक्सप्रेस्ड एज 2 into 5, दिस 1 and 1. द फॉर्मूला सेज दिस 1 plus 1 into 1 plus 1. So the value is 2 into 2 equal to 4. So how many divisors? 4 divisors. अभी इस अगर थ्योरम को अप्लाई करके अब ग्रुप की जरा स्ट्रक्चर की बात करें, ऑर्डर 1. ऑर्डर 1 के कितने एलिमेंट्स होंगे, ओनली आइडेंटिटी. ऑर्डर 2 का कोई एक एलिमेंट होगा, ठीक है, दैट इज 5, 2 विच इज इक्वल टू 1. ऑर्डर 5 के, ऑर्डर 5 की देखें, ऑर्डर 5 की वैल्यू, 5 इज ए प्राइम नंबर, सो वैल्यू इज 5 minus 1, यानी कि 4 एलिमेंट्स. सिमिलरली 5, 10, द वैल्यू इज 2 into 5, इस फॉर्म में निकालोगे द वैल्यू इज 4. तो ग्रुप में ये 4, 4 and 1, दिस वैल्यू इज 1 एंड इज ऑल्सो 1, 5, 1 is 1. सो ये हमारे पास 10 एलिमेंट्स की स्ट्रक्चर आ गई. आप इस स्ट्रक्चर में यहां देखोगे कि यहां पर आइडेंटिटी जिसका ऑर्डर 1 होगा, ए कोई एक एलिमेंट होगा जिसका ऑर्डर क्या होगा, 1 होगा, एक भी कोई भी, एंड द 4 एलिमेंट्स आर ऑफ ऑर्डर 5 एंड द रेस्ट 4 एलिमेंट्स आर द ऑर्डर ऑफ 10. ऑर्डर 10 के तो होंगे ही होंगे क्योंकि ये क्या है, मेरा साइक्लिक ग्रुप है, और इसके जनरेटर्स जो ऑर्डर 10 के होंगे वो इसके क्या होंगे, जनरेटर्स होंगे. तो हमारे पास ग्रुप की स्ट्रक्चर पता चल गई. ग्रुप में मेरे पास एक एलिमेंट होगा ऑर्डर 1 का, ऑर्डर 2 का भी एक एलिमेंट होगा, ऑर्डर 5 के कितने एलिमेंट्स होंगे, 4 एलिमेंट्स होंगे. सिमिलरली ऑर्डर
टेन के कितने एलिमेंट्स होंगे, फोर एलिमेंट्स होंगे। अगर मेरे पास क्या है ग्रुप, मेरा क्या है साइक्लिक, तभी मैं इसकी क्या कर पाई हूँ स्ट्रक्चर। सपोज आपके पास कोई एक और ग्रुप डिफाइन करते हैं, अगर मेरे पास कोई और एक ग्रुप है, दिस ऑर्डर ऑफ जी इक्वल टू, सपोज कोई मैंने प्राइम नंबर ले लिया दैट इज फाइव। अब अगर मुझे इस ग्रुप की स्ट्रक्चर देखनी है, सो जी विच इज इक्वल टू ई ए ए स्क्वायर ए क्यूब एंड ए फोर, हाउ मेनी एलिमेंट्स, फाइव एलिमेंट्स, डिवाइजर सार वन एंड फाइव, फाइव के डिवाइजर्स क्या है फाइव एंड वन, ऑर्डर वन का फाइव वन से एलिमेंट दैट इज वन ओनली, दिस आइडेंटिटी, आइडेंटिटी का ऑर्डर वन होता है। ऑर्डर ऑफ फाइव प्राइम नंबर है फाइव फाइव, द वैल्यू इज फोर, तो रेस्ट फोर एलिमेंट्स आर ऑफ ऑर्डर फोर। कैसा होगा, साइक्लिक ग्रुप होगा। ऑर्डर वन के क्या है मेरे पास, एक एलिमेंट होगा, ऑर्डर फाइव के कितने एलिमेंट्स होंगे, फोर एलिमेंट्स होंगे। तो इस रिजल्ट से हमें ग्रुप की कंप्लीट स्ट्रक्चर पता चल जाती है। बस हमें क्या होना चाहिए, यूलर फाइव फंक्शन डिफाइन करना आना चाहिए। आई होप ये रिजल्ट आपको समझ में आया होगा, एग्जाम्पल्स भी समझ में आए होंगे। आप कुछ और नंबर्स लें और उसको ट्राई करके देखें।